नमस्कार आप सब लोगों को चा सिन्हा मुंबई से आज आपके समक्ष प्रस्तुत हुई हूँ सर्वप्रथम मैं आभारी हूशी श्री देवेंद्र जी जिन्होंने मुझे ये मौका दिया जन सरोकार मंच टोक से आज आप लोगों के सामने मैं अपनी कुछ रचनाओं के साथ प्रस्तुत हुई हूँ मेरी रचनाएँ आप देखेंगे तो ये डे टू डे लाइफ जो होती है ज़िंदगी के ऊपर जो भी मैं देखती हूँ मेरे दिल में कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष और और अप्रत्यक्ष रूप से वो छा जाती हैं और कभी न कभी जब लिखने बैठती हूँ तो कविता के रूप में वो आ जाती हैं मैं वैसे आगरा से हूँ अभी मुंबई में रहती हूँ और आगरा से ही मैं बड़ी पली बढ़ी हुई वहाँ से मैंने एम किया एम अंग्रेज़ी में किया और बी किया और यहाँ पर मैं शिक्षा कार्य रही हूँ शिक्षिका हूँ एक और साथ साथ थोड़ा बहुत लिखने की कोशिश भी करती हूँ तो आज मैं जो भी प्रस्तुत करूँगी आशा है आप लोगों को पसंद आएगा कुछ त्रुटियाँ हो सकती है उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ तो सर्वप्रथम मैं आज शुरू करती हूँ एक संस्कृत वंदना से आप सबने सुनी होगी वही संस्कृत वंदना मैं शुरू करती हूँ या कुन्देन्दुतुषारहार धवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीडावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माचित् शङ्करप्रभृतिभिः दे वी सदा वंदिता पातु सरस्वती भगवती निशेष जा नमस्कार इस वंदना के बाद जैसा आप सब लोगों को पता है कि हम लोग एक बहुत ही कठिन समय में रह रहे हैं कोरोना काल चल रहा है अब तो लगभग खत्म होने को है बट चल रहा है तो जब ये आ, ये बंद शुरू हुआ और आ, सब जगह सुनसान गलियां सुनसान सड़कें और सब कुछ सुनसान था स्कूल कॉलेज बंद हो गए थे तब मैंने एक कविता लिखी थी तो वो मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करती हूँ ये भी एक दौर है वो भी एक दौर था ये भी एक दौर है वो भी एक दौर था आज जिंदगी बर्बाद है आज जिंदगी बर्बाद है कल जिंदगी शादाब थी आज हर शख्स बेगाना है आज हर शख्स बेगाना है कल हर तरफ यार आना था कल हर तरफ यार आना था आज तन्हाई है रुसवाई है आज तन्हाई है रुसवाई है कल हर एक दिल शेदाई था आज मिजा, मिजाज बेजाज ए बरहम है आज मिजाज ए बरहम है कल सुकून ए दिल था कल सुकून ए दिल था आशा है आप लोगों को पसंद आएगी सुनाती हूँ एक मेरी मजदूर कविता है जब ये ये शुरू हुआ था बंद तो आपने देखा होगा बहुत सारे मजदूर सड़कों पर हर जगह मजदूर ही सबसे ज्यादा उन लोगों को तकलीफ हुई थी तब मैंने ये कविता लिखी थी सिचुएशन को देखते हुए जिस तरीके का माहौल चल रहा था उसको देखते हुए मैंने ये कविता लिखी थी ये दौर है साहब मजदूर का ये दौर है साहब मजदूर का सुबह से शाम तक मुद्दा गर्म है सुबह से शाम तक मुद्दा गर्म है हर चैनल पर मजदूर हर डिबेट में मजदूर हर चैनल पर मजदूर हर डिबेट में मजदूर, पॉलिटिक्स में मजदूर हर लब पर मजदूर पॉलिटिक्स में मजदूर, हर लब पर मजदूर आखिर कौन है ये मजदूर एक आम इंसान पर कौशल से परिपूर्ण जिसे परवाह नहीं किसी धूप की बरसात की सर्द हवा की वो तो अविरल अपने काम में तल्लीन आलीशान आलिशान इमारतें इमारते बनाता हुआ वो तो अविरल अपने काम में तल्लीन आलीशान इमारते दन इमारतें बनाता हुआ और फिर दूसरों को सुपुर्द कर नई इमारत की तलाश में झोला उठा चल पड़ता बेसुध बेखबर थक कर हड्डियों को जोड़ता हुआ बेसुध, बेखबर थक कर हड्डियों को जोड़ता हुआ आज तब मानवता पर गली में सड़कों पर मारा मारा भटकता अपने घर जाने को आतुर। उस समय सड़कों पर मजदूर ही मजदूर थे कोई सवारी नहीं थी कोई ट्रेन नहीं थी कोई बस नहीं थी पैदल ही चले जा रहे थे बच्चों को परिवार को समेटे हुए अपने घर जाने को आतुर टूटी चप्पल कुछ कपड़े रोटी की तलाश में बिलखता बिल मजदूर गवाह है कितना असहाय, कितना असहाय शुक्रिया अब चलते हैं एक गीत की तरफ गीत के बोल है कैसे बिसरू तेरा नाम ये आ, मैं थोड़ा गाने वाली हूँ आशा है पसंद आएगा आपको बहुत कठिन है जीवन जीना पिया तेरे बिना बहुत कठिन है जीवन जीना पिया तेरे बिना बहुत कठिन है सांसें लेना पिया तेरे बिना पल पल तेरी याद सताए अखियाँ छल छल आए पल पल तेरी याद सताए अखियाँ छल छल आए नाम तेरा हर वक्त निहारों दिल को चैन नए नाम तेरा हर वक्त निहारो दिल को चैनना आए दर्द भरी है तेरी मोहब्बत बन ये माने ना बहुत कठिन है जीवन जीना पिया तेरे बिना ये तो बहुत कठिन है हर पल में अकुल ये तो राह बहुत कठिन है हर पल में अकुल व्याकुल जियरा कहा न माने कैसे इसे समझाऊं व्याकुल जियरा कहा न माने कैसे इसे समझाऊं दर्द मेरा है बहुत ही गहरा मन ये माने ना बहुत कठिन है जीवन जीना पिया तेरे बिना सुन लो मेरी व्यथा प्यारे रे कैसे तुम्हें बतलाऊं सुन लो मेरी व्यथा प्यारे रे कैसे तुम्हें बतलाऊं कैसे बिसरू नाम तुम्हारा ये मैं समझ ना पाऊं कैसे बिसरू नाम तुम्हारा ये मैं समझ न पाऊ बिलख बिलख जाए व्याकुल जियरा तुम ये जानो ना बहुत कठिन है जीवन जीना पिया तेरे बिना बहुत कठिन है सांसे लेना पिया तेरे बिना पिया तेरे बिना पिया तेरे बिना ये गीत मैंने ही लिखा था और इसकी जो धुन है वो भी मैंने ही बनाने की कोशिश की है आशा है जरूर पसंद आई होगी आप लोगों को चलिए अब थोड़ी सी बात करते हैं बूंद की बारिश की एक नन्ही सी बूंद वो क्या सोचती है कवि कुछ भी सोच सकता है तो कवि ने एक बूंद को भी थोड़ी भावना की, डालने की उसमें कोशिश की है तो प्रस्तुत है कविता एक बूंद एक बूंद रूठी रूठी सी एक बूंद रूठी रूठी सी छोड़ दिया घर बार एक बूंद रूठी रूठी सी छोड़ दिया, दिया घर बार बिछड़ गई अपने घर से बन के वो बरसात बिछड़ गई वो अपने घर से बन के वो बरसात खो गई सारी बूंदों में हो गई एक सार खो गई सारी बूंदों में हो गई एक सार भूल गई अस्तित्व को अपने रोई जार जार भूल गई अस्तित्व को अपने रोई जार जार चल पड़ी एक यात्रा पर अकेली और उदास चल पड़ी एक यात्रा पर अकेली और उदास कोने में सिमटी बैठी तड़पे बार बार कोने में बैठी सिमटी तड़पे बार बार विलीन हो गई एक सागर में पड़ी रही दिन रात विलीन हो गई एक सागर में पड़ी रही दिन रात एक दिन जो, सूरज जोर से चमका एक दिन सूरज जोर से चमका बन गई वो वाष्प उड़ गई फिर से आसमान में उड़ गई फिर आसमान में बादल बन उस पार ठोर मिल गई अपनों की कार मिल गई अपनों की समझ गई जीवन का सार समझ गई जीवन का सार अगली कविता कैसे पर चलते हैं थोड़ी शाम की बात करते हैं खूबसूरत सी शाम सांझ सांझ होते ही सांझ एक बहुत खूबसूरत सा समय होता है आई मेरे हिसाब से सांझ जो दिन का सबसे खूबसूरत समय होता है जब सब अपने अपने घरों को लौट रहे होते हैं हल सूरज डूबने को होता है रात आने को होती है पंछी लौट रहे होते हैं सब लोग अपने कामों से लौट रहे होते हैं इस पर मैं मैंने एक कविता रची है जो मैं आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ सांझ ढलने को है सांझ ढलने को है दीप जलने को है सांझ ढलने को है दीप ढलने को है कालिमा गगन की गहरी होने को है, कालिमा गगन की गहरी होने को है, दीप की रोशनी रोशन होने को है, दीप की रोशनी रोशन होने को है मंदिर की घंटियाँ गुनगुनाने को है मंदिर की घंटियाँ गुनगुनाने को है पंछियों का झुंड भी नीड़ में जाने को है पंछियों का झुंड भी नीड़ में जाने को है बवेशी चरागा से मांद में आने को है बवेशी चरागा से मांद में आने को है थका हारा मानव भी घर लौटने को है थका हारा मानव भी घर लौटने को है घर के चूल्हे पे कुछ तो पकने को है घर के चूल्हे पर कुछ तो पकने को है राह से भीड़ भी अब छटने को है राह से भीड़ भी अब छटने को है गुलाबी हवा भी अब सर सराने को है गुलाबी हवा भी अब सर सराने को है नक्षत्रों का समूह अब प्रदीप्त होने को है नक्षत्रों का समूह अब प्रदीप्त होने को है जिंदगी का एक और दिन जिंदगी का एक और दिन लुप्त होने को है जिंदगी का एक और दिन लुप्त होने को है लुप्त होने को है धन्यवाद शीर्षक है एक तमन्ना ये जब प्यार होता है किसी से तब बहुत सारी तमन्नाएं जागृत हो जाती हैं आप दूसरी ही दुनिया में रहते हैं तो आपकी आप कुछ कहना चाहते हैं तो जो आप कहना चाहते हैं वही मैं यहाँ पर लिखने की कोशिश की है मैंने जो आपको सुनाने जा रही हूँ एक तमन्ना एक तमन्ना है कि तुमसे तुमको चुरा लू एक तमन्ना है कि तुमसे तुमको चुरा लू और रख लूं अपने पास कि तुम जा न सको और रख लूं अपने पास कि तुम जा न सको दिल की गहराई से तुमको डुबो दूं, दिल की गहराई में तुमको डुबो दूं और खुद भी डूब जाऊं तुम्हारे साथ और खुद भी डूब जाऊं तुम्हारे साथ तुम्हारी सूरत को अपनी आंखों में बसा लूं, तुम्हारी सूरत को अपनी आंखों में बसा लूं और पलकों में कैद कर बस निहारती रहूं, और पलकों में कैद कर बस निहारती रहूं। एक तमन्ना है कि तुमसे तुम लूं, एक तमन्ना है कि तुम चुरा तुम और उलझा लूं अपनी जुल्फों में और उलझा लू अपने जुल्फों में कि तुम जा ना सको अपनी बातों से तुमको रिझा लू अपनी बातों से तुमको रिझा लूँ और खुद भी खो जाऊ तुम्हारे साथ अपनी बातों से तुमको रिझा लूँ और खुद भी खो जाऊँ तुम्हारे साथ तुम्हारे हर दर्द को अपना बना लूँ तुम्हारे हर दर्द को अपना बना लूँ और सारी खुशियां तुम पर निछावर कर दूं। और सारी खुशियां तुम पर निछावर कर दूं एक तमन्ना है आखिरी तमन्ना एक तमन्ना है कि तुमसे तुमको चुरा लूं एक तमन्ना है कि तुमसे तुम, तुम को चुरा लूं और सजा लूं अपने गीतों में कि तुम जान सको और सजा लूं तुमको अपने गीतों में कि तुम जान सको अपने सुरों से तुमको सवार लूं अपने सुरों से तुमको सवार लूं और खुद भी गीत गाऊं तुम्हारे साथ और खुद भी गीत गाऊं तुम्हारे साथ तुम्हारे सपनों को अपना बना लो तुम्हारे सपनों को अपना बना लो और अपनी जिंदगी तुम्हारे नाम कर दो और खट्टी मीठी सभी तरह की यादों के साथ रहना चाहता है जो आपकी अपनी होती है उसके साथ आप जीवन गुजारना चाहते हैं कुछ समय देना चाहते हैं उन यादों के साथ कुछ कड़वी यादें जिन्हें आप भूल जाना चाहते हैं और कुछ अच्छी यादें जिन्हें आप हर वक्त अपने साथ रखना चाहते हैं तो ये ये मेरी कविता है कोहरत दर परत कहीं अंदर दिल के तहखाने में अनायास ही घुल जाती है आंसुओं में अनायास ही घुल जाती है आंसुओं में मोती दर मोती बिखर जाती है मोती दर मोती बिखर जाती है जमीन पर मैं एक एक याद को बटोर लेती हूँ मैं उन यादों को बिखर हर क्षण रहना चाहती हूँ उन यादों के साथ हर पल हर चन, मेरी यादें क्योंकि मेरी यादें मेरी ताकत है क्योंकि मेरी यादें मेरी ताकत है मैं एक खुमार है एक एहसास है एक खुमार है एक एहसास है खूबसूरत बहुत खूबसूरत कि वापस से पुराने दिन लौट आए जिंदगी वापस से गुलजार हो जाए खूबसूरत हो जाए तो अभी उसी पर मेरी आधारित मेरी ये कविता है फिर एक बार मुस्कुराने को दिल चाहता है प्रस्तुत है सुनिए आशा है पसंद आएगी फिर एक बार गुनगुनाने को दिल चाहता है फिर एक बार गुनगुनाने को दिल चाहता है फिर एक बार मुस्कुराने को दिल चाहता है फिर एक बार मुस्कुराने को दिल चाहता है एक दिन का लिए आशा का एक दिन का लिए आशा का मन का आंगन कुल बुलाता है एक दिन का लिए आशा का मन का आंगन कुल बुलाता है गुनगुनी सी धूप और खुला आसमान गुनगुनी सी धूप और खुला आसमान परिंदों का कल रव और जीवंत दास्तान परिंदों का कल रव और जीवंत दास्तान यही तो दिल चाहता है फिर एक बार गुनगुनाने को दिल चाहता है बगिया को इंतजार है माली का बगिया को इंतजार है माली का फूलों को इंतजार है खरीदार का फूलों को इंतजार है खरीदार का मंदिर को इंतजार है भक्तों का और जीवन को इंतजार है त्यौहार का त्यौहार तो हम सब मना रहे हैं लेकिन कैसे मना रहे हैं हम ही जानते हैं और हमारा दिल जानता है मंदिर को इंतजार है भक्तों का और जीवन को इंतजार है त्यौहार का यही तो दिल चाहता है फिर एक बार मुस्कुराने को दिल चाहता है वो सोनी आंखें छल गई वो सोनी आंखें जो छल चल छला गई और उनका छलकता दर्द सोना पड़ा खुला मैदान जहाँ कभी बच्चे खेला करते थे आज वो सोना पड़ा है वो सोनी आंखों का छलकता दर्द सोना पड़ा खुला मैदान कोने पे कोने में पड़ा वो गुमसुम सा बसता कोने में पड़ा Osionfish. वो गुमसुम सा बसता हट खेलियाँ करने को बेचैन हट खेलियाँ करने को बेचैन अपने दोस्तों के साथ यही तो दिल चाहता है फिर एक बार गुनगुनाने को दिल चाहता है फिर एक बार मुस्कुराने को दिल चाहता है मुस्कुराने को दिल चाहता है गुनगुनाने को दिल चाहता है धन्यवाद आपको एक और गीत सुनाती हूँ मैं तो तन्हाई में एक काम करती हूँ मैं तो तन्हाई में एक काम करती हूँ नाम लिखती हूँ तेरा और मिटा देती हूँ नाम लिखती हूँ तेरा और मिटा देती हूँ ये उदासी ये तन्हाई, ये रुसवाई ये उदासी येवाई ये ये, ये, तbar... ये उदासी ये तन्हाई और ये रसवाई बेधड़क बीधे मुझे और चुभे नश्तर सी ये उदासी ये तन्हाई और ये रुसवाई बेधड़क बीधे मुझे और चुभे नश्तर सी, बावली सी भाग रही हूँ उंगलियों के पोर से फिसलती हुई वो परछाई पर आह उंगलियों के पोर से फिसलती हुई वो परछाई पर मैं तो तन्हाई में एक काम करती हूँ नाम लिखती हूँ और लिख के मिटा देती हूँ का रात भर तकिए का खतरों को यूँ समेट लेना, रात भर तकिए का खतरों को यूं समेट लेना लंबी रातों का यूं चुपके से समय सहेज लेना लंबी रातों का यूं चुपके से समय सहेज लेना पर आह शिथिल सी देह का यूँ थक कर जमीन पर गिर जाना शिथिल सी देह का यूँ थक कर जमीन पर गिर जाना इसके बाद मैं क्या बोलूँ दुख ही दुख है इस गीत में अब मैं आपको अपने एक बचपन में ले जाती हूँ आगरा जहाँ मेरा बचपन गुजरा आगरा में एक जगह है दयालबाग जहाँ मैं पली बढ़ी बड़ी हुई आज मैं वहाँ मेरा एक घर होता था उस घर के सामने एक नीम का पेड़ होता था तो मेरे जहन में उनकी कुछ यादें हैं वो नीम का पेड़ मुझे आज भी बहुत याद आता है क्योंकि वहाँ मैंने घंटों गुजारे हैं अपनी सहेलियों के साथ मेरी एक सहेली गौरी जो मुझे यहाँ दिख रही है मेरी वो बचपन की सहेली है और हम लोग बहुत साथ, -साथ खेले कूदे हैं और उसे भी शायद ये नीम का पेड़ याद होगा तो मैं आपको नीम का पेड़ सुनाती हूँ अपने उस नीम के पेड़ का बचपन की यादों के बीच एक याद है नीम के पेड़ की बचपन की यादों के बीच एक याद है नीम के पेड़ की जिसके छांव में बैठकर ना जाने कितने ख्वाब सजाए हैं जिसकी छांव में बैठकर ना जाने कितने ख्वाब सजाए हैं घर के बाहर ही वो पुराना लहलहाता नीम का पेड़ था घर के बाहर ही वो लहलहाता नीम का पेड़ था उसके नीचे बैठकर बहुत से विषयों पर वार्तालाप किए हैं उसकी छाँव में बैठकर बहुत सारे विषयों पर वार्तालाप किए हैं गिट्टे स्टापू अष्टाचंगा आई थिंक सब लोग बहुत लोग जानते होंगे ये सारे बचपन के खेल हम सब खेला करते थे गिट्टे स्टापू अष्टाचंगा पिट्ठू पोड़ और ना जाने कितने ही तरीके के खेल खेले हैं उस नीम के पेड़ के नीचे जब जून की छुट्टियां होती थी जब जून की छुट्टियां होती थी सारी दुनिया तपती गर्मी में घर के अंदर सोती थी जब सारी दुनिया घर के अंदर तपती गर्मी में घर के अंदर सो जाती थी तब हम सब नीम के पेड़ के नीचे अपने ख्वाब सजाते थे तब हम सब मिलकर उस नीम के पेड़ के नीचे अपने ख्वाब सजाते थे खेलते कूदते और खूब बातें करते खेलते कूदते और खूब बातें करते सावन के मौसम में झूला डालते मेरी बहने मेरी बहने हैं तीन मेरा भाई है हम सब बहुत उस नीम के पेड़ पर झूले झूला करते थे आज सब उन सबको याद आ रहा होगा तो कूद अपने ख्वाब सजाते खेलते कूदते और खूब बातें करते सावन के मौसम में झूला डालते और बहनों और सखियों के साथ खूब झूला झूलते गीत गाते पेड़ के नीचे छुप छुप कर तरह तरह की चीज़ें खाते चुरा चुरा के घर चलाते थे और उस नीम के के, नीम के पेड़ के नीचे बैठकर तरह तरह की चीज़ें खाते थे निबोलियां बिनते थे नीम के पेड़ का फल निबोलिया बिनते और खाते बहुत मीठी होती हैं स्वादिष्ट होती हैं निबोलिया बिनते और खाते कोयल बोलती तो उसकी नकल करते कोयल बोलती तो उसकी नकल करते आज वो पेड़ नहीं है लेकिन अब मैं जब अपने मायके जाती हूँ तो उस घर वो घर भी नहीं है अब अब हम लोग ने घर मम्मी पापा कहीं और चले गए तो आज वो पेड़ नहीं है आंधी में गिर चुका है आज वो पेड़ नहीं है आंधी में गिर चुका है घर भी बदल गया है पर उस नीम के पेड़ की यादें गाहे बगाहे याद आ जाती हैं उस नीम के पेड़ की यादें गाहे बगाहे याद आ जाती हैं धन्यवाद आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद